ये मेरे हस्बैंड अशोक कुमार शर्मा 1 तारीख से इनको वेंटिलेटर पे थे और हमने बिल्कुल उम्मीद छोड़ दी थी, हम परेशान हो गए थे। उसके बाद डॉक्टर एमबी गुप्ता सर ने वो इनका इलाज शुरू किया। इनके लंग्स में प्रॉब्लम आ गई थी, उन्होंने आज इनको बिल्कुल ठीक करके अपने पैरों पे खड़ा कर दिया है। आज ये अपने घर जा रहे हैं। एमबी गुप्ता सर का बहुत बहुत थैंक यू। बाबूजी अशोक कुमार शर्मा जी ने रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस के साथ इमरजेंसी में प्रेजेंट किया था और कंडीशन इतनी ख़राब हुई कि उन्हें वेंटिलेटर पे जाना पड़ा। रिपीटेडली बार बार इनका फेफड़ा कोलैप्स कर रहा था, पिचक रहा था और हम जब भी अंदर जाते थे तो उसमें बहुत सारा बलगम में दिखाई पड़ता था। तो 2-3 दिन की जद्दोजहद के बाद, बहुत सारे इन्वेस्टिगेशन कराने के बाद में हमें ये समझ में आया कि बाबूजी को क्रिटिकल इलनेस इंड्यूस्ड पॉलीन्यूरोपैथी एंड मायोपैथी हो सकती है। उसके लिए हमने फर्दर इन्वेस्टिगेट कराया और पहली सोच हमारी जो फर्स्ट डिफरेंशियल थी वो थी कि शायद बाबूजी को गुलन-बारे सिंड्रोम है, क्योंकि इनकी रेस्पिरेटरी की कोई हिस्ट्री नहीं थी और हमें वेंटिलेटर से वीन करने में या वेंटिलेटर से निकालने में बहुत दिक्कत आ रही थी। तो गुलन-बारे सिंड्रोम का एक्यूट प्रेजेंटेशन मानते हुए इनकी IVIG शुरू की गई थी, उससे इम्प्रूवमेंट आना शुरू हुआ। फिर हमने मिस्थेनिया ग्रेविस की तरफ ध्यान दिया, एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर की एंटीबॉडीज़ कराई, वो पॉजिटिव आई। बाबूजी को पायरिडोस्टिग्मी शुरू की गई, बाबूजी ने इम्प्रूवमेंट करना शुरू किया। हम वेंटिलेटर से निकालने में कामयाब रहे और आज बाबूजी अपने पैरों पर वॉकर के साथ में चलकर घर जा रहे हैं।